चीन के लिए, आप सब के लिए और पूरी कौम और मिल्लत के लिए दुआगो हूँ। अल्लाह रब्बे करीम हम सब पर रहम फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरे भाई तकरीबन 5 साल से ही मज में काम करते थे। जमीन के नीचे हजारों फुट नीचे जाकर काम करना कोई आसान बात नहीं है। Zara Nizir Beghi's brother worked in a coal mine in Mudge, a town about an hour and a half away from their home in the city of Quetta. He'd leave for the week and come back on weekends. चले जाते थे तो डर सा रहता था कि कब इसके फोन आए। जब वो पहुंच जाते थे तो उसको कहते थे कि जल्दी से फोन करना। जिस रात इन लोगों की कत्ल हुई उस दिन भी मेरे भाई ने फोन किया था, मुझसे बात की थी। On January 3rd, her brother and two cousins were among a group of 11 miners murdered in an attack later claimed by the Islamic State. Footage of the execution made rounds online. आँख बांध के मुंह बंद करके जिन चूरी से प्याज नहीं काटी जाती है, आलू नहीं काटी जाती, उन चूरी से इन लोगों का गला काट दिया गया है। The miners were targeted because they are Hazaras, an ethnic minority whose lineage traces back to Genghis Khan. Most Hazaras follow the Shia sect of Islam, which also makes them a religious minority in Pakistan. The families of the dead refused to bury the deceased, and thousands from their community joined in their protest of a government that's failed to protect them for decades. Since 2004, more than 2,000 Pakistani Hazaras have been killed in terrorist attacks. और हमें बस हमें दूर से सब लोग पहचानते हमारी फीचर्स की वजह से, तो हम लोग कहीं पर भी सेफ नहीं है। अभी यानी ISIS ने मारा है, वो पाकिस्तान में घुस के हजारों को उन्होंने निशाने बनाए हैं। दाएश से ज्यादा और हम लोग क्या कह सकते हैं। Protesters camped out for days guarding the bodies of the deceased while shutting down a major highway outside of Quetta. क्वेटा में जैसे कि सबको पता है बहुत सर्दी होती है, खून जमा देने वाली सर्दी, और इस हालात में भी शहदा के खानदान बैठे हुए हैं, उनके साथ सारी हजारा कम्युनिटी बैठे हुए हैं प्रोटेस्ट के लिए। तो व्यापार से देख रहे, हर दफ़ा हमें बता दिया जा रहा है कि नहीं होगा ये सब कुछ। हम लोग हमेशा से बचपन से हम लोग देख रहे कि हम लोग लाशें उठाते रहे, तो हम लोग चाहते कि ये सब ख़त्म हो। Demonstrators demanded an audience with Prime Minister Imran Khan. But Khan warned that he wouldn't be blackmailed into a meeting and refused to visit until the Hazara buried their dead. Hamari Hazara biradri aur deegar baloch sab aaye hue hain, to shuhada ki aaj tadfeen hogi, kyunki aapke ilm mein hai ki kal jo muzakarat hue hain hukumat ke sath aur jo mutalbat tasleem kiye gaye hain, to iske baad aaj tadfeen ke marahil honge. कि उनको इस तरह के बयान की बजाय आवाम के जख्मों पे मरहम रखना चाहिए था, लिहाजा मैं समझता हूँ कि वो बयान इंतहाई अफसोसनाक है, इंतहाई शर्मनाक है। After 6 days of protest, they agreed to Khan's ultimatum. Hazaras marched by the thousands to lay their loved ones to rest. Khan met them that very afternoon, promising that he would go after the perpetrators. But he claimed that the Islamic State wasn't acting alone. हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हमें आगाह किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में इंतजार फैलाना चाहता है। खान अक्यूज्ड इंडिया ऑफ कोऑर्डिनेटिंग टेररिस्ट एंड इंसर्जेंट अटैक्स टू डिवाइड शियास एंड सुन्नीज एंड डिस्टेबलाइज बलूचिस्तान, व्हिच इज बोथ द होम प्रोविंस ऑफ द हजारास एंड द सेंटर ऑफ अ multi-billion-dollar इंफ्रास्ट्रक्चर डील विद चाइना दैट पाकिस्तान बिलीव्स इंडिया इज ट्राइंग टू डिरेल। While India denies these allegations, ministers from Khan's party are echoing the same claims. Pakistan ke dushman mulk hai, wo nahi chahte the ki Pakistan ke andar is kism ka aman ho jis tarike se Pakistan 2-3 saal se chal raha hai. Sari cheezon ke piche Hindustan hai aur Hindustan ne ye ek waqia kiya ki Pakistan mein kisi tarike se Shia Sunni ki ladai ho, lekin iska credit main samajhta hu Wazir Azam Imran Khan ki hukumat ko jata hai ki unke wuzra ne और उनकी टीम ने वहाँ पर जाकर उनके साथ मुज़ाकरात की, क्योंकि ये बहुत बड़ी शहादतें हैं और वो बेचारे हक बजानब है कि उन्हीं को क्यों निशाना बनाया जाता है। Though the government might want to blame India for growing sectarian divides, it hasn't made an active effort to rein in Sunni supremacy. Last year, it stood by as far-right Sunni groups within the country staged massive anti-Shia rallies.
nearly passed a bill that would have institutionalized the Sunni interpretation of Islam, and in August alone, saw more than 40 blasphemy cases against minorities, a charge that comes with the possibility of the death sentence. But in the eyes of the ruling party, Pakistan has made progress. Jitna tahaffuz aqleeton ko Wazir Azam Imran Khan ke daure hukumat mein mila hai, Pakistan ki tareekh mein kabhi nahi mila. पाकिस्तान में अगर इक्का दुक्का कोई वाकया हो भी जाता, हमने उसको पहले आपको बताया कि उसमें जो हमारे पड़ोसी मुल्क बर्मला कहता हूँ कि हिंदुस्तान की ये सारी चालें होती हैं और अकलीतों को हर तबके फिक्र में उनकी नुमाइंदगी दी जा रही है. For the Hazaras, it doesn't always feel that way. Most now live together in one of two colonies in Quetta, heavily guarded by Pakistan's armed forces. Human Rights Watch has called their situation virtual ghettoization under the pretext of security. As the government promises accountability and justice, families are trying to deal with their losses. हम लोग बस जब सुबह उठते तो यही इंतजार कर लेते कि कब कौन सा फोन आए और कहे कि कहां पर को कैसा और हादसा बच्चे के साथ हुआ, कौन सा हादसा जो मजदूरी करने के लिए गए हैं उसके साथ हुआ. बस जब कोई फोन आता है तो हम लोग घबरा जाते हैं, पता नहीं क्या हुआ है. हम लोग बहुत ज़्यादा मजबूर है, हद से ज़्यादा हम लोग मजबूर है. जैसे आप लोगों को पता है कि 20 सालों से ये सब होता जा रहा है, कभी वादे करते लेकिन कुछ भी ठीक नहीं होता है. जैसिंडा आर्डन जिसने एक मस्जिद पे हमला हुआ तो खानदानों से नहीं, न्यूजीलैंड के मुसलमानों से नहीं, दुनिया भर के मुसलमानों से माफ़ी मांगी. ये उसकी मिसालें दे रहा होता है और ख़ुद जब माएँ बैठी हैं तो कह रहा है कि ये मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं. हाउ कैन ही टॉक इन सच अ टोन विद बिरीव्ड मदर्स विद ग्रीविंग फैमिलीज. तो उसकी इजाज़त किसी भी महज़ब माशरे में, किसी भी जमहूरी माशरे में उसकी गुंजाइश नहीं है. दिस शुड नॉट बी टॉलरेटेड. जब हम पानी का बिल, गैस का बिल, बिजली का बिल, इंटरनेट का बिल सब कुछ पाकिस्तान की रियासत को पे करते हैं, अपने सारे टैक्सेस पाकिस्तान की रियासत को पे करते हैं, तो रियासत जब हमारे भाई ज़िबा हो रहे थे रियासत कहाँ थी? और ये उसके बाद यानी उज़्र गुना बदतरस गुना जो गोलियां हमें खिलाई जाती है, इंडिया शामिल है, हमारा कॉन्ट्रैक्ट इस रियासत के साथ है. हम जो टैक्स पे करते हैं उससे इस रियासत के फौजी असलहा खरीदते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, उनको तनख्वाहें जाती हैं. तो जब हम इस रियासत के सिक्योरिटी अहलकारों को इनकी तनख्वाहें, इनकी ट्रेनिंग, इनके लिए असलहा खरीदते हैं तो हमारी तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदारी इनकी बनती है. हमें 20 साल में हमारे कातिल की शनाख्त नहीं की जाती. मालूम अफराद, नामालूम अफराद, नामालूम अफराद, इसने हमारे आसाब पर इनको सवार कर दिया हुआ है. भाई हमें अपने कातिल की शनाख्त चाहिए, कौन बंदा था, कौन सी तंजीम थी, कहाँ उन्होंने ये प्लानिंग की, किन लोगों को उन्होंने ये मारा और इन लोगों को कहाँ से गिरफ्तार किया गया, इनके ऊपर दफात कौन सी चलाई गई, ड्यू प्रोसेस क्या हुआ, उनको क्या सजा दी गई आईन के तहत.